Suswagatam, Suswagatam, Suswagatam. I am Vijay Patil. On behalf of Indic Academy, I extend a very warm welcome to all those present. We are all gathered here for the book launch for Mr. Vivek Agnihotri's latest book, Urban Naxals. Before we proceed, let us pray and invoke the blessings of Ma Saraswati, the goddess of knowledge and education. Allow me to invite Vasudha to come forward on the stage and recite Saraswati Vandana in a melodious voice. Trust of building a new India. Building a new India. Greatness of India. हमने जो गालियाली देते थे, हाँ हाँ, गालियाली भी देते थे, तारीफ करते थे, हाँ, और आप, अच्छा, so normally author speaks in the end, but I want you to speak in the end. हाँ, better after. मैंने सोचा था कि people want to. हाँ, पता नहीं मुझे पता भी लग गया कि हम क्या चाहते हैं. Moving further,
If you can hear my voice, I can talk like this. Sure? Yeah. Okay. So, thank you everybody. Namaskar. On behalf of Indic Academy, I would like to say we are extremely sorry that the arrangements are not very comfortable. But we are also extremely happy because Indic Academy organizes almost 3 to 4, sometimes 5 book launches almost every month. And in last 1 year, they have done 150 book launches. Wow. Nobody in 70 years of independent India has ever done this kind of service without expecting anything in return. And I have been told whenever book launches are there, ek to logon ko maar maar ke lana padta hai. And most of the people who are there are your family members and friends who have just come and yawning. So it's a very good sight to see so many people. Yesterday I was in Pune and I was told never in the history of Pune so many people came for the book launch. Because somewhere I believe this is not just a book, it's not my story. Somewhere it's a story of every Indian. Especially all those middle class, small town Indians. Some people who are here from Breach Candy may feel bad, but I'm going to say a few things which are not going to be very comfortable. So, thank you everybody. Thank you Sandeep, thank you Jaggi. Jaggi is a rock star of journalism and you must have heard that a lot of people call journalists prostitutes and media traders. But it's a curse on this country because of 5 or 7 people's corruption. Those 7, 8, 10 lakh hard-working journalists, all those who are standing there, which one of them you think is corrupt here? They work in scorching heat, in impossible situations, conditions. But the whatever we know about this world today is because of them. So we should, I think, get rid of this habit of always blaming journalists for everything. There are some great journalists like Jaggi, who work, you'll find him writing an article, standing like this, at the airport, at a taxi stand, in the bus, he's always writing and he's writing good things. Mr. Anupam Kher has, of course, he's one of the best actors we have seen in this 100 years of cinema in this country. But there is something which I want to tell you about Mr. Kher. I came to film industry just by accident. I never planned it. I was in advertising, very comfortable and earning definitely more money than what I'm earning now. But then films happen.
television happened, actually not films, I was making ad films. And Mr. Kher was the first person who gave me a job in Bombay. And without even asking me anything, he was in the gym, I met him, in his, he said, Mere saath car mein chalo, he's also an early riser. And I was in the car and he said, I joined his company. And what happened after that, there is a lot of that is in the book, my relationship with him. In 2010, I was doing a workshop called I Am Buddha, how to make creative thinking for global leadership in one of the 10 best business institutes called Indian School of Business in Hyderabad. Some students said that, sir, we have to do a CSR project, corporate social responsibility project. So we want to make a film on Naxalism. I said, Naxalism? I was from Bollywood. I mean, why Naxalism? These kind of films never work. They said, no, you want to make a short film, a documentary. And so I said, who will pay for it? And generally in ISB, they are rich boys because they have to work for a couple of years, then they come to join. So they start with good salaries. They said, we are going to put in our own money. We'll put 20,000 each, like that 10 students will make 2 lakhs and we'll make this documentary. So I said, you are going to be the future CEOs of the world and you are going to put in your money. Is this the kind of India you want to build? Go and take some money, make a feature film, go to the masses and make some money out of it. And in no time, they said, sir, we got the money. And they got very small amount of money, some 1.5 crores or so. Now the problem... Bhai sahab, oh dadaji! Baito na yaar. Maine bola nahi abhi. Awesome, sir. अच्छा इसके बाद आप लोगों को एक क्या प्रॉब्लम उनने रिक्वेस्ट बोलिए बोलिए सर मेरे मैं तो वैसे ही डिमोरलाइज हो गया उनके जाने से ओके एक बात योगिनी हैज रिमाइंडेड मी सो आई एम जस्ट टेकिंग योगिनी जी ने बोला मैं आपको एक बात बता दूं दिस व्हेन दिस फिल्म केम लॉट ऑफ पीपल refused to give it even 1 star. They said this film doesn't even deserve any star. It's a propaganda and all those kind of things. Huffington Post, somebody wrote that. And 2016, when the year ends, and they make a list of 10 best films, you'll be surprised. The first film was Dangal, and the second was Buddha in Akal. We sent this book to some of the, there are 3 or 4 big publishing, we sent it to some everybody. All of them rejected this book. One of them wrote saying that, yes, Vivek may be a good filmmaker, but who is interested in reading his personal account? So, book came. Within 3 days, it touched number 1 bestseller in politics category, which is still it is there. मुझे शुरू में थोड़ा प्रॉब्लम था रविश कुमार और शशि थरूर की बुक आगे थी बट नाउ वी आर नंबर 1 ओवरऑल ऑल द बुक्स ऑन अमेजॉन एनीवेयर इन द वर्ल्ड इट्स एट नंबर 22 फॉर अ न्यू ऑथर टू इवन क्रॉस Top 1000 is impossible. This is unprecedented. This is in top 5 mover shakers on Amazon. And this has, within 3 or 4 days, it went for second reprint. And before the second reprint could come, the demand was so high that today is in the 4th reprint. Wow. And within 10 days, if it all happened in 10 days, we don't even have books to sell outside. Seriously. And there is a major crisis because the publishers thought, ठीक है थोड़ी बहुत किताबें हैं कुछ लोग जो हैं वो खरीदेंगे सो इट हैज बिकम अ मूवमेंट सो थैंक्स फॉर दैट आफ्टर दिस देयर विल बी वन बुक व्हिच ऑल ऑफ अस विल साइन हु आर ऑन द स्टेज एंड दैट विल ऑक्शन एनीबॉडी हु वांट्स टू टेक दैट ऑक्शन नॉट बिकॉज वी वॉन्ट टू मेक एनी मनी गरुड़ा इज अ एनजीओ आई एम बुद्धा इज अ एनजीओ एंड इंडिक अकेडमी इज एनजीओ एंड दीज आर नॉट द एनजीओज विच रन ऑन फंडिंग दीज आर द एनजीओज वेयर ऑल ऑफ अस आर पुटिंग अवर ओन मनी फॉर अ सर्टन कॉज द कॉज इज If this book doesn't work, nobody will ever write a book like this. So please, there are not many books, but you can order on Amazon. Normally it takes 1 day. For next 10 days, it's going to take some 3 days, 4 days, because the books are still in publishing. So thank you for your cooperation. Thank you, Vivekji, for sharing your thoughts, what went behind in writing this book. Definitely, it's an inspiration for each and every one of us. And now, yeah, I would like to invite Ramphon Kher ji
who's come. Not here, maybe you can sit and do that. मेरे चीफ गेस्ट तो आज ये हैं। यू नो लाइफ इज फुल ऑफ सरप्राइजेस एंड प्लेजेंट सरप्राइजेस, नॉट दैट आई एम टेकिंग एनीबडी, कि कितने इंटेलिजेंट लोग बैठे हैं मेरे अलावा, मतलब कितना अच्छा बोले आप और विवेक, मैंने बहुत साल आपके हाथ काम किया मगर इतना अच्छा और इतनी क्लैरिटी ऑफ थॉट है आपकी, इट्स रियली फैंटास्टिक, व्हाट एन एजुकेटिव सेशन इट वाज, यू टॉक, बट मैं तो आज समझा अर्बन नेक्सल के बारे में, दैट्स अ फैक्ट, आई कम फ्रॉम अ स्मॉल टाउन, नाउ इट इज़ अ ह्यूज टाउन, फ्रॉम अ लोअर मिडिल क्लास, मेरा देश मुझसे 8 साल बड़ा है, मैं जिस 55 में बॉर्न हुआ था, हिंदुस्तान 47 में आज़ाद हुआ था, तो मैं हमेशा इंडिया को अपना बड़ा भाई समझ के चलता रहा, इट्स अ फैक्ट, इट्स दैट्स हाउ आई लिव्ड, और मुझे बहुत सालों तक पता ही नहीं चला कि देश में या ज़िंदगी में ईमानदारी के अलावा कोई और चीज़ भी होनी चाहिए, बिकॉज वी वर वेरी पुअर, वी वर, माई फादर वॉज अर्निंग 90 rupees पर मंथ एंड वी वर 14 इन वन फैमिली, दादा चाचा वगैरह, एंड वी वर हैप्पी, दैट वॉज द मोस्ट अमेजिंग थिंग, एंड वंस आई आस्क माई ग्रैंड फादर, आई सेड वी आर वेरी पुअर, वाई आर वी हैप्पी, हिज आंसर वॉज फिनोमिनल, ही सेड व्हेन यू आर वेरी पुअर द चीपेस्ट लग्जरी इज हैप्पीनेस, तो मुझे समझ में नहीं आया कि लोग अलग तरह की भी सोचते हैं, जो हमारे स्कूल की प्रेयर थी सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, मतलब 8 साल हुए थे आज़ाद हुए को, मगर प्रेयर ये थी, सो मुझे लगता था, और जितने भी आसपास रहने वाले थे वो कोई क्लर्क था, कोई हेड क्लर्क था, सो सोसाइटी एंड नेबरहुड वॉज द सेम काइंड ऑफ इकोनॉमिक स्ट्रक्चर, ये तो अभी इकोनॉमिक स्ट्रक्चर वर्ड्स वगैरह मैं अब इस्तेमाल करता हूँ, तब तो सब लोग मतलब DAV स्कूल में पढ़ा था मैं, हिंदी मीडियम स्कूल में, आई वेंट टू अ स्कूल वेयर ABCD वर टॉट इन 5th standard, मतलब द फर्स्ट टाइम आई स्पोक इन इंग्लिश वॉज इन बॉम्बे आफ्टर आई केम हेयर टू बिकम एन एक्टर, सो फॉर मी लाइफ वॉज वेरी सिंपल एंड एवरीथिंग वॉज, बट मुझे तो ये सिखाया गया, सो मुझे कोई भी चीज़ सरप्राइजिंग नहीं लगती थी, आई रैन अवे फ्रॉम होम, stealing 100 rupees from my mother's temple to give an audition for my acting class, got caught, got slapped around, mere normal father the, normal mother the, mother bahut marti thi baat baat pe, padhai likhai mein bilkul bakwas, maine zindagi mein kabhi 38% marks se zyada nahi liye, kabhi bhi nahi, matlab I was never great in sports also, I was so slow that once my PT teacher saw me running, he said even if you run alone you will come second. There was nothing extraordinary about me. So when you call me as a major guest today in a book launch, I feel very impressed with myself. So I have a greatest quality, which is, I personally feel, which is a sense of wonder about life. So every time something like this happens, and I feel everybody who is sitting here has 100% got more than 38% marks. ये तो 90 से कोई नहीं, मैं तो आज पागल हो जाता हूँ, 99% पागल है क्या, 99% मार्क्स लेने वाले, मतलब पेरेंट्स भी मतलब बेवकूफ हैं और बच्चे भी बेवकूफ हैं, 99% मार्क्स, बट माई फादर सेलिब्रेटेड माई फेलियर्स एंड माई मीडियोक्रिटी, बिकॉज उनको पता ही नहीं था कि शायद इंटेलिजेंट क्या मेरा बेटा क्लर्क बने या जो भी बनेगा, इट्स ओनली व्हेन आई एज लाइफ अनफोल्डेड इटसेल्फ आई सडनली डिस्कवर दैट देर आर अदर काइंड ऑफ पीपल ऑल्सो, जो बेईमानी में विश्वास करते हैं, जो चालाकी में विश्वास करते हैं, तो मेरी स्लेट जो थी वो सफ़ेद थी या काली थी, बिल्कुल साफ थी, तो धीरे धीरे उस पर इम्प्रेशन चेंज होते चले गए, व्हेन आई फर्स्ट वेंट टू नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा, दैट वाज द फर्स्ट टाइम आई एनकाउंटर दैट स्टूडेंट्स आर डिफरेंट काइंड ऑफ पीपल ऑल्सो, वी हैड आर डिपार्टमेंट ऑफ ड्रामा मीन्स ड्रामा स्कूल के जो हमारे डायरेक्टर थे मिस्टर अलकाजी, इज फाइनेस्ट टीचर ऑफ एक्टर्स इन एक्टिंग और ड्रामा इन द वर्ल्ड अकॉर्डिंग टू मी, अंग्रेजी में बात करते थे और सूट पहनते थे, और
पढ़े लिखे ऐसे थे, उनको देख के लगता था हे भगवान परमात्मा खुद एक्टिंग सिखाने आ गए। उनके खिलाफ जब पहली बार मैं थर्ड ईयर में था हड़ताल हुई, आई वॉज शॉक्ड। क्यों? क्योंकि अंग्रेजी में बात करते हैं, पढ़े लिखे हैं, ऑटोक्रेटिक हैं, और हमारे को ड्रामा स्कूल में पंचुअल होने को बोलते हैं, हैं? और हमको हमारे को बास्केटबॉल नहीं बॉल नहीं खेलने देते हैं, हमको रिक्रिएशन के लिए सैटरडे संडे को छुट्टी नहीं मिलती। मैं सोचता था कि ये 24 घंटे कम है पढ़ने के लिए, 24 घंटे एक्टिंग सीखने के लिए कम है, 7 दिन कम पढ़ते हैं हफ्ते में, 365 दिन कम पढ़ते हैं साल में। आई वॉन्ट टू बी इन द लाइब्रेरी, आई वॉन्ट टू कॉन्स्टेंटली, एंड देर इज़ अ मेजॉरिटी ऑफ ग्रुप पीपल हु आर सेइंग अलकाजी साहब को निकालो बिकॉज ये जो है इन्होंने डिक्टेटरशिप करा चला रखी है ड्रामा स्कूल में। दैट वॉज द माई फर्स्ट एनकाउंटर दैट देर कैन बी अ डिफरेंट परस्पेक्टिव अबाउट लाइफ ऑल्सो, देर इज अ डिफरेंट नरेटिव अबाउट लाइफ ऑल्सो। एंड मिस्टर अलकाजी वॉज स्टैंडिंग देयर अलोन, और हम 8 स्टूडेंट थे, all 8 of us are very successful today. All those people who went on a hartal have nothing to do in life. Nothing. वो बस नारे लगाते रह गए। और वो मिस्टर अलकाजी वहां पर खड़े हैं, और ये इट्स लाइक मेरे स्कूल के लोग अगर मेरे खिलाफ आज हड़ताल करें तो आई विल बी शॉक्ड। तो उनके लिए कितनी ह्यूमिलेशन, उन्होंने अपनी जिंदगी के, बॉम्बे से गए थे, बॉम्बे में थिएटर करते थे, उन्होंने अपनी जिंदगी के, उन्होंने नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा ज्वाइन एस्टैब्लिश किया था, 35 साल उन्होंने दिए थे अपनी लाइफ के, और आज उन्हीं के स्कूल के स्टूडेंट उनको बोल रहे थे ऐसे थोड़ा चलता है स्कूल, ये नहीं होता यहाँ पर, डेमोक्रेसी नहीं है यहाँ पर हमको अंग्रेजी में बात करनी है, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन नहीं है। हाँ नहीं, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन मुझे समझ नहीं आएगी, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन आज तक नहीं मुझे समझ में क्या होता है हमारे देश में आज जिसका। तो दैट वॉज द फर्स्ट एनकाउंटर। दूसरी तो मतलब डराया गया उनको, तो मैंने कहा कि मैं तो मिस्टर अलकाजी के साथ हूँ बिकॉज ये मेरे गुरु और इन्होंने मुझे, मैंने जो भी सीखा इनसे सीखा है। तो बोल दिया, वर्ड पड़ गया, चमचा है ये सारा चमचा है। बट आई नेवर, माई अपब्रिंगिंग वॉज दैट नो, आई एम जस्ट बिलीविंग दैट वॉट माई टीचर टॉट मी। देन वेन आई केम टू बॉम्बे, क्योंकि मुझे अंग्रेजी बोलनी नहीं आती थी, और मैं अंग्रेजी लिख लेता था और अंग्रेजी मैं पढ़ लेता था मगर बोलता नहीं था, तो मेरे को कोई सीरियसली लेता ही नहीं था, खासकर ये फिल्म के क्राउड में, कि मैं सोचता था मैं इनसे ज़्यादा अच्छा जानता हूँ, मगर मैं एक्सप्रेस नहीं कर पाता, तो आई वॉज मेड टू फील स्मॉलर बिकॉज आई कुड नॉट कम्युनिकेट इन इंग्लिश। अगेन माई अपब्रिंगिंग वॉज दैट देयर इज नथिंग फील स्मॉलर, हम हिंदी में सारे बात करते हैं, क्या फ़र्क पड़ता है। बट देर वॉज अ ग्रुप ऑफ पीपल हु मेड मी फील स्मॉलर बिकॉज आई कुड नॉट कम्युनिकेट इन अ लैंग्वेज विच दे थॉट मेक्स यू फील सुपीरियर। So there is a constant effort which will people will make you feel smaller, not, and if you think that you need to feel smaller, then you will feel smaller. But they will, as you said very correctly, they will confuse you. क्या अंग्रेजी बोलनी ज़रूरी है? तो मेरे एक चाचा जी, पहली हमारे जो चाचा जी एक ही थे ग्रेजुएट हमारे पूरे खानदान में, मतलब उनको मैंने चिट्ठी लिखी और उनको मैंने कहा कि मेरे को अंग्रेजी बोलना ज़रूरी है मेरे लिए। तो उन्होंने कहा बेटा किसी भी लैंग्वेज को सीखने के लिए बोलना शुरू कर दो। तो मैंने डिसाइड किया जब मैं स्ट्रगलिंग एक्टर था बॉम्बे में कि 4 बजे से लेकर 6 बजे तक मैं सिर्फ अंग्रेजी में बात करूंगा। मेरे सारे दोस्त 4 से 6 तक भाग जाते थे मेरे पास, आ गया अभी अंग्रेजी में बात करेगा। मैं चाहे सब्जी वाले से बात करनी है, चाहे किसी IAS ऑफिसर का बात करनी है, चाहे किसी अनपढ़ डायरेक्टर प्रोड्यूसर से बात करनी है, आई विल ओनली स्पीक इन इंग्लिश माई फ्रेंड। सो वो भी मैंने कर लिया बिकॉज मेरा पर्पज था कि मैं इनको अपने आप को छोटा महसूस नहीं कराने दूंगा। देन आई सेड काम नहीं मिला, तीन साल तक काम नहीं था, आई हैड टू स्लीप ऑन द प्लेटफॉर्म, आई वॉज स्लीपिंग ऑन द बीच, देयर वॉज नो वर्क कमिंग अप, आई हैड फिनिश्ड माई एग्जॉस्टेड माई वॉट एवर मनी आई हैड अर्नड, और मेरे फादर को तो पैसे देने की उनको हिम्मत नहीं थी। आई ऑल्सो लुक्ड एट लाइफ फ्रॉम अ कॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू। माई फर्स्ट लैंड लेडी वॉज अ धोबन, उनके एक छोटी सी कोई 10x8 का दुकान उनके घर था, तो बेडरूम में जो था हमारा था वो हम सोते थे 4 लड़के स्टूडेंट्स, और एक किचन जो था वो पर्दे से अलग होता था, उस तरफ उसके बच्चे सोते थे।
तो मैंने उसको बोला कि मेरे को एड्रेस दे दो यहाँ का, मेरे को अपने फादर को एड्रेस भेजना है. जब उन्होंने मुझे, उसके बेटे ने जो पढ़ा लिखा नहीं था, उसने कुछ लिख के दिया कि ये मेरा एड्रेस है. जब मैंने एड्रेस देखा तो मैं ज़ोर से मुस्कराया. उसमें क्या एड्रेस था? अनुपम खेर 2x15 खेरवाड़ी खेर नगर खेर रोड बैंड्रा ईस्ट. भाई साहब आप देखिए, दिस इज व्हाट लाइफ इज अबाउट. इनको मैंने जिंदगी भर के लिए एक स्टोरी दे दी कि अनुपम खेर ने मेरे को रोका. ये अपने बच्चों को बताएंगे, इनके बच्चों को बताएंगे, उनके बच्चे उनको बताएंगे. दिस इज अ स्मार्ट मार्केटिंग स्टेप दैट आई हैव डन. सो मेरा कहने का मतलब यह है कि कॉन्स्टेंटली पीपल लाइक दीज विल ट्राई टू मेक यू फील स्मॉलर, विल ट्राई टू मेक यू कन्फ्यूज. फाइनली गॉट अ फर्स्ट फिल्म. आई वॉज 28. आई वॉज गिवन द रोल ऑफ ए 65 ईयर ओल्ड मैन इन सारांश. शूटिंग से 10 दिन पहले मुझे पता लगा, मेरे दोस्त ने कहा कि तेरे को फिल्म से निकाल दिया है. एंड दिस इज अ फैक्ट. दिस इज वाई आई एम नॉट स्केयर्ड ऑफ एनीबडी, बिकॉज दैट इज द पावर ऑफ सेल्फ मेड पर्सन. जब आप किसी से इस बात से नहीं डरते ना, लोग आपको इस बात से डराते हैं कि आपकी कमजोरी है. तो मुझे फ़ोन करके किसी ने बोला, मेरे दोस्त सुहास खांड के, उसने कहा मैं कल राजश्री प्रोडक्शन के ऑफिस में गया था और वहाँ पर मैंने सुना है कि तू मेन रोल नहीं कर रहा है, जिसकी मैं 6 महीने से रिहर्सल कर चुका था. रोज़ शिवाजी पार्क जाके बैठता था और देखता था बुजुर्ग लोगों को कैसे अपने बच्चों को खिलाते हैं. एंड आई हैड वर्कड वेरी हार्ड फॉर दैट. और एक जनवरी 1984 को फिल्म की शूटिंग शुरू होने वाली थी. 20th दिसंबर 1983 दिस फ्रेंड ऑफ माई टोल्ड मी दैट यू आर नॉट डूइंग द मेन रोल, संजीव कुमार इज डूइंग द मेन रोल. आई वॉज हॉरिफाइड बिकॉज आई वॉज गोइंग थ्रू वर्स्ट पीरियड ऑफ माई लाइफ. Humiliation, lack of dignity. It was a worst. I mean, I was an educated gold medalist from the National School of Drama. So I called up Mr. Bhatt and I said, Bhatt sahab, मैंने एक अफवाह सुनी है कि इतना लोग बकवास करते हैं कि मैंने सुना कि मैं ये रोल नहीं कर रहा हूँ. Bhatt sahab बड़े casually बोले, हाँ अनुपम, और राजश्री people want a established actor. They are not taking a newcomer. So don't worry, you do the other old man's role. Okay, bye. So then I thought, this is an amazing, unbelievable industry that I am made to feel that, and he's so casual about it. In fact, I just went to his house this last night. So maine kaha ki main is shahar ko chhod deta hu, this city does not deserve me. I will go back, I will become a teacher, I will become in Lucknow, in Shimla or in Delhi, but I will leave this city. But now I said, now I can tell him what I think of him. Because my grandfather used to say always that if you want to be equal with anybody in the world, just don't expect anything from the other person. If I don't expect anything from, if I'm not expecting anything from you, sir, then we are equals, na? So, मेरे को suddenly इस बात से power का एहसास हुआ. मैंने taxi में अपना सारा सामान रखा, hold all होते थे उन दिनों, वो बिस्तर पर लगा के और trunk रखा अपना, और मैं पहुंच गया भट्ट साहब को बताने कि what do I actually think of him. On my way to VT station on the 21st of December 1983. So lift was not working. He was on the 6th floor. Green Acre, I still remember, Pali Hill. पर आदमी को जब बहुत गुस्सा आता है ना तो बहुत शक्ति मिलती है. तो मैं लिफ्ट में गया, मैंने दरवाजा खोला, भट्ट साहब को लगा, उन्होंने कहा अरे दिस इज फैंटास्टिक, यू आर टेकिंग, दिस इज अ स्पोर्ट्समैन स्पिरिट, आई एम ग्लैड यू आर डूइंग द अदर ओल्ड मैन रोल. मैंने कहा भट्ट साहब एक मिनट रुकिए. आई टुक हिम टू हिज विंडो. आई सेड वो टैक्सी देख रहे हैं, इसमें मेरा सारा सामान पड़ा है, मैं जा रहा हूँ शहर को जाके. पर जाने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप दुनिया के सबसे बड़े फ्रॉड हैं. मतलब दिस इज तो वेरी माइल्ड वर्जन ऑफ लैंग्वेज आई एम टॉकिंग टू यू, दिस इज द माइल्डेस्ट. सब बोल रहा था, मतलब जो भी मुंह में आ रहा था. बट आई वॉज क्राइंग ऑल्सो, आई वॉज डेस्परेट, आई वॉज हॉरिफाइड. और फिर मेरे को जब कोई फाइनली एक गुस्से में एक क्लाइमैक्स की लाइन मिलनी बहुत ज़रूरी होती है, कि ये अब कोई क्लाइमैक्स ही लाइन नहीं मिल रही थी. जब मुझे कुछ नहीं मिला तो मैंने कहा और भट्ट साहब आप सच्चाई पे फिल्म बना रहे हैं, आप में खुद में सच्चाई नहीं है, आप कैसे ये फिल्म बना सकते हैं सारांश? आपकी फिल्म तो झूठी है और अब लाइन नहीं मिल रही कोई कमाल की, और आपकी फिल्म झूठी है और मैं आपको बताना चाहता हूँ मैं एक ब्राह्मण हूँ, मैं आपको श्राप देता हूँ. तो मैंने भट्ट साहब को, क्या बोला,
I was howling. I was desperate. I was so sad. I was so disappointed, so hurt, so dejected. But मैं अब तो मैं हंसते हुए बोल रहा हूँ बट उससे और मैं बोल के श्राप देता हूँ और मुझे लग रहा था यहाँ से कुछ निकल जाए जरा वो चिंगारियाँ मिंगारियाँ तो मज़ा आ जाए यहीं पे भस्म हो जाए मैं फिर 9-6 सीढ़ियाँ उतरा और मैं टैक्सी में बैठा और भस साहब ऊपर से चिल्लाया अरे ऊपर आ ऊपर आ अरे ऊपर आ फिर मैं चढ़ा सीढ़ियाँ वो आया और मैं ऊपर गया उन्होंने फ़ोन उठाया और राजश्री में फ़ोन किया उन्होंने कहा ये फिल्म तो मैं अनुपम खेर के साथ ही बनाऊँगा And as they say, rest is history. So, nah. नहीं मैं कुछ नहीं जानता तांबे चौंतीस साल से दोस्तों 515 फिल्में करने के बाद याद भी बाहर जाना चाहता है सो थैंक यू ऑल द बेस्ट क्या ओके आज इनकी दुकान दूसरी जगह लगने वाली क्या यहाँ की फोटो हो गई आई कैन अंडरस्टैंड ओके दादा थैंक यू ऑल अप नहीं नहीं जाओ भी हटो तांबे जी आपके फोटोग्राफ मुझे मिले मुझे अच्छा लगा सो व्हाट आई एम एक्चुअली ट्राइंग टू से व्हाई दिस होल दिस हैज नथिंग टू डू विद बिकॉज मुझे आपने बड़ा इंटेलिजेंट बनाया आज मुझे पता ही नहीं था कि मैं इस तरह की अच्छी बातें करता हूँ नो सीरियसली दिस इज व्हाट माय आई थिंक स्ट्रेंथ इज दैट आई नेवर रियलाइज दैट मैंने इनको मैंने ये जरूर पता था कि जब इन्होंने फिल्म कंप्लीट की तो मैंने कहा विवेक ने के साथ मैंने पहले काम किया है मेरी कंपनी में काम करते थे इनकी बाकी फिल्में देखी हैं बट ये फिल्म इसने यहाँ से निकली है इस फिल्म के बाद ये एज ए पर्सन चेंज हो जाएगा बिकॉज दैट इंसिडेंट ऑफ श्राप चेंज्ड मी इट आल्सो मेड मी रियलाइज कि आपकी जिंदगी में कभी भी कोई भी आपको निकाल सकता है किसी चक्कर में द अदर डिसइल्यूजनमेंट बिगेस्ट डिसइल्यूजनमेंट केम इन द फॉर्म ऑफ इंडिया अगेंस्ट करप्शन इंडिया अगेंस्ट करप्शन अगेन आई सेड हिंदुस्तान के बारे में बात हो रही है हिंदुस्तान के बारे में पहली बार कुछ ऐसी बात हो रही है जिसमें लोग इकट्ठे हो रहे हैं हज़ारों की तादाद में आई वाज शूटिंग इन पुणे आई नेवर न्यू हु मनीष सिसोदिया वाज हु अरविंद केजरीवाल वाज हु आई ओनली न्यू अन्ना हजारे और मैंने उनको खुद फ़ोन करके बोला मैं इस मूवमेंट को ज्वाइन करना चाहता हूँ बिकॉज ये हिंदुस्तान के बारे में है और हिंदुस्तान की एक सर्टन ब्रीड के बारे में सो मैं गया और मैंने वहाँ पर स्पीच दी और मैंने बोला और मुझे लगा कि बड़ा अच्छा है और कितनी बातें हो रही हैं एंड इट टर्न्ड आउट टू बी सो डिसअपॉइंटिंग इट वाज सो डिसअपॉइंटिंग द बिगेस्ट डिसअपॉइंटमेंट वन ऑफ माय बिगेस्ट डिसअपॉइंटमेंट इज द आउटकम ऑफ इंडिया अगेंस्ट करप्शन नो लुक एट आई सी द पिक्चर्स ऑफ अरविंद केजरीवाल लाइंग डाउन इन सम ऑफिस आई फील How the majority of youth of India was conned by these certain people. How means I don't have मुझे मैंने अभी अभी और 500 फिल्म करूँगा मगर मुझे किसी से डरने की जब आप सच बोलते हैं ना तो आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है You see why this book is important today? Not because it's and I represent Hindi cinema, Bollywood, so टू से दैट बॉलीवुड में ऐसा बात नहीं मैं भी बॉलीवुड की बात करता हूँ ये भी बॉलीवुड फिल्म में बनाते हैं सो वी आर नॉट डिफरेंट सो देर इज़ अ वेरी स्ट्रॉन्ग पावर इन बॉलीवुड द हिंदी सिनेमा इज हैज़ अ ग्रेट पावर एंड वी आर एन आई एम ए कम्प्लीट हिंदी फिल्म एक्टर सो आई डोंट एग्री विद दिस दैट बॉलीवुड डज नॉट डू थिंग्स आई एम ए पार्ट ऑफ पीपल दैट इफ दे लिसन टू मी इफ आई हैव टॉक अबाउट इट दैट्स बिकॉज आई एम पार्ट ऑफ इट सो आई एम वेरी प्राउड टू बी पार्ट ऑफ इट वाई इज दिस book important but again there is a scenario going on where it is you are made to get confused aapko log aaj kal ke zamane mein aapke kitchen mein ghusaye hain aapko kya khana chahiye aapko kya nahi khana chahiye when I started speaking about 2 years back about india and about aaj sena ke bare mein baat karo log kehte hain aisa kya hota hai sena ke bare mein kya wo apna kaam kar rahe hain matlab can you imagine isse zyada sharmnak baat kya ho sakti hai there is a if
there is a person who is pretending to be the, hopefully, they think and their people think that they will be, he will be the next prime minister. अरे आज मैं कोका कोला जो है वो पहले शिकंजी बनाता था, देश का प्राइम मिनिस्टर कैसा होगा, ऐसा होगा. मीन्स आर यू कुकू अबाउट इट? आई एम श्योर दैट इज अ वेरी नाइस पर्सन और वॉट एवर इट इज, बट आई वॉन्ट अ प्राइम मिनिस्टर हु मेक्स मी फील प्राउड ऑफ इट. बट वी बिकॉज इन द लास्ट फोर ईयर्स देर इज नो करप्शन, देर इज नो, सो लेट्स कन्फ्यूज इट. यार बड़ा डिसिप्लिन आदमी है, अपने बारे में सोचता है, हाँ अपने स्पीचेस देता रहता है. एवरी सिंगल डे देर आर 5 ट्वीट्स अबाउट समबडी हु इज डूइंग सम स्मॉल वर्क ओवर देयर. रोज हर संडे को मन की बात करता है. क्या होता है मन की बात? ऐसा थोड़ा होता है हम भी कर सकते हैं. योगा करता है, योगा पॉपुलर बना दिया. सो हाउ दे आर कन्फ्यूजिंग यू दैट द मैन हु इज डूइंग द ग्रेटेस्ट वर्क फॉर आवर कंट्री, लेट अस पुट एलिमेंट ऑफ डाउट इन हिम अबाउट हिम, विच इज वेरी disappointing and which makes you feel very angry. Hindustan, Anupam Kher desh ke baare mein baat karta hai, zarur politics join karna chahta hoga. Iski biwi BJP mein, isliye BJP ke baare mein baat karta hai. Isko filmon mein kaam nahi milta hai, isliye ye desh ke baare mein baat karta hai. So people who are talking about country, let's put doubt about these people in everybody's mind. Bahut acha bola apne mein. मैं कभी बाप माँ चार थप्पड़ मारेगी कि नॉट बिकॉज ऑफ एनीथिंग एल्स. आज मैं बीफ खाना चाहता हूँ माँ, माँ तूने आज तक मुझे दूध पिलाया है, आज मुझे बीफ खिला. सो एंड देन दे विल ट्राई टू मेक यू, बड़े बड़े एडिटर्स आपके बारे में एडिटोरियल लिखेंगे, दे विल ट्राई टू मेक यू फील हाउ आर यू, ही इज माई स्टूडेंट, हाउ आर सीइंग यू आफ्टर सो मेनी ईयर्स, हाउ वंडरफुल. सो very thankful to you for writing this book and thankful to you for everybody who came out and are taking the world head on, because that is the only way. mere zehn mein ek sena wale ki izzat pata kya hai, it has something very simple incident. I was what, hamare shimla mein char theater the, shahi cinema, rit cinema, rivoli cinema and regal cinema. shahi cinema वॉज द स्ट्रेंजेस्ट काइंड ऑफ थिएटर. उसमें जब तक टिकट विंडो नहीं खुलती थी लाइन होती थी, जैसे टिकट विंडो खुलती थी लाइन टूट जाती थी. उससे पहले लोग प्रिटेंड करते थे कि हम बड़े डिसिप्लिन लोग हैं. तो दो बदन फिल्म लगी थी मनोज कुमार जी की, दो बदन, तो हम सब लाइन में खड़े थे, एक्टिंग कर रहे थे, लाइन में खड़े हैं. अभी खिड़की खुलेगी तो खिड़की वाला जो टिकट बेचने वाला होता था उसकी सिर्फ इतनी सी वो पिजन होल होता है ना जैसा छोटा सा, तो उसमें आपको हाथ डालना होता था, वो आपको टिकट पैसे देते थे, आप उसको, वो आपको टिकट देता था. तो मेरे से आगे एक फौजी खड़ा था, वो भी पिक्चर देखने आया था, एंड ही वाज अ हवलदार फौजी. वो खड़ा था और लाइन में खड़ा था, और जैसे ही टिकट खुली हुड़दंग मच गई, लोग ऐसे ऐसे करें. तो उसने भी थोड़ा हिल हिल के अपना पैसा डाला, उसने कहा दो टिकटें देना. तो बिकॉज देयर वाज टू मच हैपनिंग आउटसाइड, तो अंदर से उसने बोला, किसी ने, उसको पता नहीं था कौन है, उसने कहा कि घबरा मत, देता हूँ इसको बोला. इस आदमी ने हाथ से उसका गिरेबान उठाया, पकड़ के उसको 2-3 इंच ऊपर किया. उसने कहा हरामजादे, गोली से नहीं घबराया तो तुझसे क्या घबराऊंगा. दैट विल नेवर गो आउट ऑफ माई सिस्टम एवर. मेरी आंख में मैंने पूरी पिक्चर ऐसे नहीं देखी, ऐसे देखी. गोली से नहीं घबराया भाई साहब, तेरे से क्या था? No script writer has written such a more bigger, brilliant dialogue than this. Ki haram zade, goli se nahi ghabraya to tujhse kya ghabraunga. So how can I not talk about a man standing on the frontier for and helping us? How can I not applaud a person who is in a vardi? Aaj ye bada aap acha bola ki the difference between shabdon ka jo khel aapne bola ki militant aur terrorist. कल परसों एक बहुत बड़े चीफ एडिटर को मार दिया गया है, उसके बारे में थ्योरीज बनाई जा रही हैं. अरे सीधा बोलो कि टेररिस्ट ने मारा है. इट्स अनफॉर्चुनेट दैट देयर इज अ जर्नलिज्म पर सबसे बड़ा प्रहार जो हुआ है वो परसों कश्मीर में हुआ है, कि एक न्यूज़पेपर के एडिटर को मार दिया है, एंड देयर इज नो आउटरेज
इट्स ट्राइंग दे आर ट्राइंग टू सॉर्ट ऑफ उसको भी अलग अलग किया जा रहा है कि नहीं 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 शायद कुछ इसको सिर्फ फोर्सेस में से किसी ने शायद हाँ आनंद के ट्वीट से मार सो हाँ एग्जैक्टली एग्जैक्टली सो पीपल हु आर सिटिंग हियर प्लीज टेल योर फ्रेंड्स टेक पीपल हेड ऑन हु आर ट्राइंग टू सॉर्ट ऑफ टॉक अबाउट अगेंस्ट माई कंट्री My country is the best country in the world today. I know it. And you know it. और बहुत अच्छा किया आपने ये coin किया ये word. अच्छा उनको वो बहुत चिलमिला जाते हैं वो आपको कैसे defensive कर सकते हैं भक्त है चमचा है बीजेपी का स्टूल है right winger है मैं पक्का आपसे better हिंदुस्तानी हूँ That's the problem. वो आप में गट्स नहीं बस मैंने जितना बोला और भी कुछ लिखा था बेस्ट थिंग अबाउट यू इज यू कुछ भी हो सकता है कुछ भी हो सकता है थ्योरी फिर हुई ना तो मैंने किताब लिख दी मेरी अभी किताब की बात है भाई साहब क्या हुआ मेरी लाइफ में कभी ऐसी इनसिक्योरिटी नहीं हुई देयर वाज अ वेरी फिल्म वेरी फेमस फिल्म टू बी और नॉट टू बी उसमें जो जब टू बी और नॉट टू बी हैमलेट जब स्पीच देता है तो हैमलेट की जो वाइफ जो रियल उसमें बैठी होती है वो उसका सीन तो उसका लंबा स्पीन है तो जो एक हीरो जो है वो जाता है बिकॉज दैट इज द ओनली टाइम ही कैन मीट हिज वाइफ और समथिंग लाइक तो एक्टर के लिए बड़ी इनसिक्योरिटी है कि ऑडियंस उठ के जा रही है उनका तो समझ में आ रहा है आप कहाँ जा रहे हैं सो आई रोट ए बुक इन इंग्लिश कॉल्ड द बेस्ट थिंग अबाउट यू इज यू अबाउट लाइफ कोचिंग नॉट अबाउट एक्टिंग तो वो बिकॉज सिंपली लिखी थी मैंने एयरपोर्ट पर लिखता था मैं उसको लाउंजेस में लिखता था कि एंगर इज नॉट इम्पॉर्टेंट एंगर इज द वर्स्ट इमोशन इन द वर्ल्ड इट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग बुक अबाउट टूडेज इट्स अबाउट योर बुक बट आई एम ट्राइंग टू से समथिंग डिफरेंट सो वो चलते चलते वो बेस्ट सेलर हो गई तो मैंने अपने पिताजी को कहा हु वॉज वेरी अनवेल मैंने कहा पापा मेरी किताब अंग्रेजी में बेस्ट सेलर हो गई तो उन्होंने पता क्या जवाब दिया था अल्लाह मेहरबान तो गदड़ा पहलवान वो सिर्फ एक रिश्ते में हम तुम्हारे बाप लगते हैं वही बोल सकता था तो थैंक यू विवेक फॉर दिस एंड आई पार्टिसिपेटेड इन द फिल्म एंड स्टेड इन द हॉस्टल और एट विद एवरीबडी बिकॉज देर इज एन एक्टर अलाइव इन एवरीबडी यू डोंट डू अ फिल्म बिकॉज ऑफ द फिलोसफी यू डू द फिल्म बिकॉज ऑफ द रोल I thought the role had lots of conflicts. It's only after I did the film, I realized कि मैं आपसे पूछा भी था मैंने कहा यार एक प्रोफेसर अपने स्टूडेंट को गलत क्यों बोलेगा तो उन्होंने कहा खेर साहब आप मेरी बात मान लीजिए ऐसा होता है तो हमारे तो सारे जितने प्रोफेसर थे टीचर थे वो मेरे एक टीचर की सात बेटियाँ थी वो पढ़ाते कम थे उनको इसी की टेंशन रहती इनकी बेटियों की शादी कैसे करूँ And over here, there was this professor who was actually making these urban nexals for in the country. So thank you for writing this. Thank you. It was very educative. And thank you. आप लोगों ने हंसा मेरे बातों में मुझे अच्छा लगा. Thank you. चलिए. Oh, आइए. भाई साहब, ओ दादाजी. बैठो ना यार. मैंने बोला नहीं अभी. Awesome, sir. हाँ हाँ अच्छा इसके बाद आप लोगों को एक क्या प्रॉब्लम बोलिए बोलिए सर मेरे मैं तो वैसे ही डिमोरलाइज हो गया उनके जाने से एक बात योगिनी आज रिमाइंडेड मी सो आई एम जस्ट टेकिंग योगिनी जी ने बोला मैं आपको एक बात बता दूं दिस व्हेन दिस फिल्म केम लॉट ऑफ पीपल रिफ्यूज टू गिव इट इवन वन स्टार दे सेड दिस फिल्म डजंट इवन डिजर्व एनी स्टार इट्स अ प्रोपेगेंडा एंड ऑल दोस काइंड ऑफ थिंग हफिंगटन पोस्ट समबडी रोट दैट एंड 2016 व्हेन द ईयर एंड्स एंड दे मेक अ लिस्ट ऑफ 10 बेस्ट फिल्म्स यू विल बी सरप्राइज द फर्स्ट फिल्म वाज दबंग ओ सॉरी दंगल एंड द सेकंड वाज बुद्धा इन अटल We sent this book to some of the
there are three or four big publishing, we send it to some everybody. All of them rejected this book. One of them wrote saying that, yes, Vivek may be a good filmmaker, but who is interested in reading his personal account? So, book came. Within 3 days, it touched number one bestseller in politics category, which is still it is there. मुझे शुरू में थोड़ा प्रॉब्लम था, रविश कुमार और शशि थरूर की बुक आगे थी, बट नाउ वी आर नंबर वन. ओवरऑल ऑल द बुक्स ऑन अमेजॉन एनीवेयर इन द वर्ल्ड इट्स एट नंबर 22. फॉर अ न्यू ऑथर टू इवन क्रॉस टॉप 1000 इज इम्पॉसिबल. दिस इज अनप्रीसीडेंटेड. दिस इज इन टॉप 5 मूवर शेकर्स ऑन अमेजॉन. एंड दिस इज विद इन 3 or 4 days इट वेंट फॉर सेकेंड रीप्रिंट. एंड बिफोर द सेकेंड रीप्रिंट कुड कम, द डिमांड वॉज सो हाई दैट टूडे इज इन द 4th रीप्रिंट. And within 10 days, if it all happened in 10 days, we don't even have books to sell outside. Seriously. And there is a major crisis because the publishers thought, ki theek hai, thodi bahut kitabein hain, kuch log jo hain, wo khareedenge. So it has become a movement. So thanks for that. After this, there will be one book which all of us will sign who are on the stage. And that we'll auction. Anybody who wants to take that auction. Not because we want to make any money. Garuda is an NGO, I Am Buddha is an NGO, and Indic Academy is an NGO. And these are not the NGOs which run on funding. These are the NGOs where all of us are putting our own money for a certain cause. The cause is, if this book doesn't work, nobody will ever write a book like this. So please, there are not many books, but you can order on Amazon. Normally it takes 1 day. For next 10 days, it's going to take some 3 days, 4 days, because the books are still in publishing. So thank you for your cooperation. Thank you, Vivek ji, for sharing your thoughts, what went behind in writing this book. Definitely, it's an inspiration for each and every one of us. And now, I would like to invite Rampon K ji to come. Not here, maybe he can sit and do that. मेरे चीफ गेस्ट तो आज ये हैं. You know, life is full of surprises and pleasant surprises. Not that I'm taking anybody. कि कितने intelligent लोग बैठे हैं मेरे अलावा. मतलब कितना अच्छा बोले आप और विवेक. मैंने बहुत साल आपके हाथ काम किया, मगर इतना अच्छा और इतनी clarity of thought है आपकी. It's really fantastic. What an educative session it was. You talked, but मैं तो आज समझा Urban Excel के बारे में. That's a fact. I come from a small town. Now it is a huge town. From a lower middle class. मेरा देश मुझसे 8 साल बड़ा है. मैं जिस 55 में बॉर्न हुआ था, हिंदुस्तान 47 में आज़ाद हुआ था, तो मैं हमेशा इंडिया को अपना बड़ा भाई समझ के चलता रहा. इट्स अ फैक्ट. इट्स दैट्स हाउ आई लिव्ड. और मुझे बहुत सालों तक पता ही नहीं चला कि देश में या जिंदगी में ईमानदारी के अलावा कोई और चीज़ भी होनी चाहिए. बिकॉज वी वर वेरी पुअर. वी वर माई फादर वॉज अर्निंग 90 rupees पर मंथ एंड वी वर 14 इन वन फैमिली, दादा चाचा वगैरह. एंड वी वर हैप्पी. दैट वॉज द मोस्ट अमेजिंग थिंग. एंड वंस आई आस्क माई ग्रैंड फादर, आई सेड वी आर वेरी पुअर, वाई आर वी हैप्पी. His answer was phenomenal. He said, when you are very poor, the cheapest luxury is happiness. तो मुझे समझ में नहीं आया कि लोग अलग तरह की भी सोचते हैं. जो हमारे स्कूल की प्रेयर थी सारे, जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, मतलब 8 साल हुए थे आज़ाद हुए को, मगर प्रेयर ये थी. सो मुझे लगता था, और जितने भी आसपास रहने वाले थे, वो कोई क्लर्क था, कोई हेड क्लर्क था. So society and neighborhood was the same kind of economic structure. ये तो अभी economic structure words वगैरह मैं अब इस्तेमाल करता हूँ. तब तो सब लोग, मतलब DAV स्कूल में पढ़ा था मैं, हिंदी मीडियम स्कूल में. I went to a school where ABCD were taught in 5th standard. मतलब the first time I spoke in English was in Bombay after I came here to become an actor. So for me life was very simple and everything was. बट मुझे तो ये सिखाया गया. सो मुझे कोई भी चीज़ सरप्राइजिंग नहीं लगती थी. आई रैन अवे फ्रॉम होम
stealing 100 rupees from my mother's temple to give an audition for my acting class. Got caught, got slapped around. Mere normal father the, normal mother the. Mother bahut marti thi baat baat pe. पढ़ाई लिखाई में बिल्कुल बकवास. मैंने जिंदगी में कभी 38% मार्क्स से ज़्यादा नहीं लिए, कभी भी नहीं. मतलब आई वॉज नेवर ग्रेट इन स्पोर्ट्स ऑल्सो. आई वॉज सो स्लो दैट वंस माई पी टी टीचर सॉ मी रनिंग, ही सेड इवन इफ यू रन अलोन यू विल कम सेकेंड. देयर वाज नथिंग एक्स्ट्राऑर्डिनरी अबाउट मी. सो व्हेन यू कॉल मी एज अ मेजर गेस्ट टुडे इन अ बुक लॉन्च, आई फील वेरी इंप्रेस विद माई सेल्फ. सो आई हैव अ ग्रेटेस्ट क्वालिटी विच इज, आई पर्सनली फील, विच इज अ सेंस ऑफ वंडर अबाउट लाइफ. So every time something like this happens, and I feel everybody who is sitting here has 100% got more than 38% marks. ये तो 90 से कोई नहीं. मैं तो आज पागल हो जाता हूँ. 99% पागल हैं क्या? 99% marks लेने आए. मतलब parents भी मतलब बेवकूफ हैं और बच्चे भी बेवकूफ हैं. 99% marks. But my father celebrated my failures and my mediocrity because उनको पता ही नहीं था कि शायद intelligent क्या मेरा बेटा clerk बनेगा जो भी बनेगा. It's only when I, as life unfolded itself, I suddenly discovered that there are other kinds of people also, जो बेईमानी में विश्वास करते हैं, जो चालाकी में विश्वास करते हैं. तो मेरी स्लेट जो थी वो सफ़ेद थी या काली थी, बिल्कुल साफ थी. तो धीरे धीरे उस पर इम्प्रेशन चेंज होते चले गए. When I first went to National School of Drama, that was the first time I encountered that students are different kinds of people also. We had our department of drama, means drama school ke jo hamare director the, Mr. Al-Ghazi, is finest teacher of actors in acting or drama in the world, according to me. Angrezi mein baat karte the aur suit pehante the. Aur padhe likhe aise the, unko dekh ke lagta tha, hey bhagwan, parmatma khud acting sikhane aa gaye. Unke khilaf jab pehli baar, main third year mein tha, hadtaal hui, I was shocked. क्यों? क्योंकि अंग्रेजी में बात करते हैं, पढ़े लिखे हैं, ऑटोक्रेटिक हैं, और हमारे को ड्रामा स्कूल में पंचुअल होने को बोलते हैं, हैं? और हमको हमारे को बास्केटबॉल नहीं बॉल नहीं खेलने देते हैं, हमको रिक्रिएशन के लिए सैटरडे संडे को छुट्टी नहीं मिलती. मैं सोचता था कि ये 24 घंटे कम है पढ़ने के लिए, 24 घंटे एक्टिंग सीखने के लिए कम है, 7 दिन कम पढ़ते हैं हफ्ते में, 365 दिन कम पढ़ते हैं साल में. आई वॉन्ट टू बी इन द लाइब्रेरी, आई वॉन्ट टू कॉन्स्टेंटली. एंड देर इज अ मेजॉरिटी ऑफ ग्रुप पीपल हु आर सेइंग अल-ग़ाज़ी साहब को निकालो बिकॉज ये जो है इन्होंने डिक्टेटरशिप करा चला रखी है ड्रामा स्कूल में. दैट वॉज द माई फर्स्ट एनकाउंटर दैट देर कैन बी अ डिफरेंट परस्पेक्टिव अबाउट लाइफ ऑल्सो. There's a different narrative about life also. And Mr. Al-Ghazi was standing there alone, aur hum 8 student the. All 8 of us are very successful today. All those people who went on a hartal have nothing to do in life. Nothing. Wo bas nare lagate reh gaye. Aur wo Mr. Al-Ghazi wahan par khade hain aur ye it's like मेरे स्कूल के लोग अगर मेरे खिलाफ आज हड़ताल करें तो आई विल बी शॉक. तो उनके लिए कितनी ह्यूमिलेशन. उन्होंने अपनी ज़िंदगी के बॉम्बे से गए थे, बॉम्बे में थिएटर करते थे, उन्होंने अपनी ज़िंदगी के उन्होंने नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा ज्वाइन एस्टेब्लिश किया था. 35 साल उन्होंने दिए थे अपनी लाइफ के, और आज उन्हीं के स्कूल के स्टूडेंट उनको बोल रहे थे ऐसे थोड़ा चलता है स्कूल, ये नहीं होता यहाँ पर, डेमोक्रेसी नहीं है यहाँ पर हमको अंग्रेजी में बात करनी है, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन नहीं है. हाँ नहीं, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन मुझे समझ नहीं आ रही. फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन आज तक नहीं मुझे समझ में क्या होता है हमारे देश में आज जिसका. तो दैट वॉज द फर्स्ट एनकाउंटर. दूसरी तो मतलब डराया गया उनको. तो मैंने कहा कि मैं तो मिस्टर अल-ग़ाज़ी के साथ हूँ बिकॉज ये मेरे गुरु और इन्होंने मुझे, मैंने जो भी सीखा इनसे सीखा है. तो बोल दिया, वर्ड पड़ गया, चमचा है ये सारा चमचा है. बट आई नेवर, माई अपब्रिंगिंग वॉज दैट नो, आई एम जस्ट बिलीविंग दैट वॉट माई टीचर टॉट मी. देन व्हेन आई केम टू बॉम्बे, क्योंकि मुझे अंग्रेजी बोलनी नहीं आती थी और मैं अंग्रेजी लिख लेता था और अंग्रेजी मैं पढ़ लेता था मगर बोलता नहीं था,
तो मेरे को कोई सीरियसली लेता ही नहीं था, खासकर ये फिल्म के क्राउड में, कि मैं सोचता था मैं इनसे ज़्यादा अच्छा जानता हूँ, मगर मैं एक्सप्रेस नहीं कर पाता, तो आई वॉज मेड टू फील स्मॉलर बिकॉज आई कुड नॉट कम्युनिकेट इन इंग्लिश. अगेन माई अपब्रिंगिंग वॉज दैट देयर इज नथिंग फील स्मॉलर, हम हिंदी में सारे बात करते हैं, क्या फ़र्क पड़ता है. बट देयर वॉज अ ग्रुप ऑफ पीपल हु मेड मी फील स्मॉलर बिकॉज आई कुड नॉट कम्युनिकेट इन अ लैंग्वेज विच दे थॉट मेक्स यू फील सुपीरियर. So there is a constant effort which will people will make you feel smaller, not, and if you think that you need to feel smaller, then you will feel smaller. But they will, as you said very correctly, they will confuse you. क्या अंग्रेजी बोलनी ज़रूरी है? तो मेरे एक चाचा जी, पहली हमारे जो चाचा जी एक ही थे ग्रेजुएट हमारे पूरे खानदान में, मतलब उनको मैंने चिट्ठी लिखी और उनको मैंने कहा कि मेरे को अंग्रेजी बोलना ज़रूरी है मेरे लिए. तो उन्होंने कहा बेटा किसी भी लैंग्वेज को सीखने के लिए बोलना शुरू कर दो. तो मैंने डिसाइड किया जब मैं स्ट्रगलिंग एक्टर था बॉम्बे में कि 4 बजे से लेकर 6 बजे तक मैं सिर्फ अंग्रेजी में बात करूंगा. मेरे सारे दोस्त 4 से 6 तक भाग जाते थे मेरे पास, आ गया अभी अंग्रेजी में बात करेगा. मैं चाहे सब्जी वाले से बात करनी है, चाहे किसी IAS ऑफिसर का बात करनी है, चाहे किसी अनपढ़ डायरेक्टर प्रोड्यूसर से बात करनी है, आई विल ओनली स्पीक इन इंग्लिश माई फ्रेंड. सो वो भी मैंने कर लिया बिकॉज मेरा पर्पज था कि मैं इनको अपने आप को छोटा महसूस नहीं कराने दूंगा. देन आई सेड काम नहीं मिला, तीन साल तक काम नहीं था. आई हैड टू स्लीप ऑन द प्लेटफॉर्म, आई वॉज स्लीपिंग ऑन द बीच, आई वॉज देर वॉज नो वर्क कमिंग अप, आई हैड फिनिश्ड माई एग्जॉस्टेड माई वॉट एवर मनी आई हैड अर्नड. और मेरे फादर को तो पैसे देने की उनको हिम्मत नहीं थी. आई ऑल्सो लुक्ड एट लाइफ फ्रॉम अ कॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू. माई फर्स्ट लैंड लेडी वॉज अ धोबन. उनके एक छोटी सी कोई 10x8 का दुकान उनके घर था, तो बेडरूम में जो था हमारा था वो हम सोते थे 4 लड़के स्टूडेंट्स, और एक किचन जो था वो पर्दे से अलग होता था, उस तरफ उसके बच्चे सोते थे. तो मैंने उसको बोला कि मेरे को एड्रेस दे दो यहाँ का, मेरे को अपने फादर को एड्रेस भेजना है. जब उन्होंने मुझे, उसके बेटे ने जो पढ़ा लिखा नहीं था, उसने कुछ लिख के दिया कि ये मेरा एड्रेस है. जब मैंने एड्रेस देखा तो मैं ज़ोर से मुस्कराया. उसमें क्या एड्रेस था? अनुपम खेर 2x15 खेरवाड़ी खेर नगर खेर रोड बैंड्रा ईस्ट. भाई साहब अब देखिए दिस इज व्हाट लाइफ इज अबाउट. इनको मैंने जिंदगी भर के लिए एक स्टोरी दे दी कि अनुपम खेर ने मेरे को रोका. ये अपने बच्चों को बताएंगे, इनके बच्चों को बताएंगे, उनके बच्चे उनको बताएंगे. This is a smart marketing step that I have done. So, मेरा कहने का मतलब यह है कि constantly people like these will try to make you feel smaller, will try to make you confused. Finally got a first film. I was 28. I was given the role of a 65-year-old man in Saransh. Shooting से 10 दिन पहले मुझे पता लगा, मेरे दोस्त ने कहा कि तेरे को फिल्म से निकाल दिया है. And this is a fact. This is why I'm not scared of anybody, because that's the power of self-made person. जब आप किसी से इस बात से नहीं डरते ना, लोग आपको इस बात से डराते हैं कि ये आपकी कमजोरी है. तो मुझे फ़ोन करके किसी ने बोला, मेरा दोस्त सुहास खांड के, उसने कहा मैं कल राजश्री प्रोडक्शन के ऑफिस में गया था और वहाँ पर मैंने सुना है कि तू मेन रोल नहीं कर रहा है, जिसकी मैं 6 महीने से रिहर्सल कर चुका था. रोज़ शिवाजी पार्क जाके बैठता था और देखता था बुजुर्ग लोगों को कैसे अपने बच्चों को खिलाते हैं. एंड आई हैड वर्कड वेरी हार्ड फॉर दैट. और एक जनवरी 1984 को फिल्म की शूटिंग शुरू होने वाली थी. 20th December 1983 दिस फ्रेंड ऑफ माई टोल्ड मी दैट यू आर नॉट डूइंग द मेन रोल, संजीव कुमार इज डूइंग द मेन रोल. आई वॉज हॉरिफाइड बिकॉज आई वॉज गोइंग थ्रू वर्स्ट पीरियड ऑफ माई लाइफ. Humiliation, lack of dignity. It was a worst. I mean, I was an educated gold medalist from the National School of Drama. So I called up Mr. Bhatt and I said, Bhatt saab, मैंने एक अफवाह सुनी है कि इतना लोग बकवास करते हैं कि मैंने सुना कि मैं ये रोल नहीं कर रहा हूँ. Bhatt saab बड़े casually बोले, हाँ अनुपम, राजश्री people want a established actor. They are not taking a newcomer. So don't worry, do the other old man's role. Okay, bye. So then I thought, this is an amazing, unbelievable industry that I am made to feel that, and he's so casual about it. In fact, I just went to his house this last night. So maine kaha ki main is shahar ko chhod deta hu, this city does not deserve me. I will go back, I will become a teacher,
I will become in Lucknow, in Shimla, or in Delhi, but I will leave this city. But now I said, now I can tell him what I think of him. Because my grandfather used to say always that if you want to be equal with anybody in the world, just don't expect anything from the other person. If I don't expect anything from, if I'm not expecting anything from you, sir, then we are equals, na? तो मेरे को सडनली इस बात से पावर का एहसास हुआ. मैंने टैक्सी में अपना सारा सामान रखा, होल्ड ऑल होते थे उन दिनों, वो बिस्तर लगा के और ट्रंक रखा अपना, और मैं पहुंच गया भट्ट साहब को बताने कि व्हाट डू आई एक्चुअली थिंक ऑफ हिम. ऑन माय वे टू वीटी स्टेशन ऑन द 21st of December 1983, सो लिफ्ट वॉज नॉट वर्किंग, ही वॉज ऑन द 6th फ्लोर, ग्रीन एकर, आई स्टिल रिमेंबर, पाली हिल. पर आदमी को जब बहुत गुस्सा आता है ना तो बहुत शक्ति मिलती है. तो मैं लिफ्ट में गया, मैंने दरवाजा खोला, भट्ट साहब को लगा, उन्होंने कहा अरे दिस इज फैंटास्टिक, यू आर टेकिंग, दिस इज अ स्पोर्ट्समैन स्पिरिट, आई एम ग्लैड यू आर डूइंग द अदर ओल्ड मैन्स रोल. मैंने कहा भट्ट साहब एक मिनट रुकिए. आई टुक हिम टू हिज विंडो. आई सेड वो टैक्सी देख रहे हैं, इसमें मेरा सारा सामान पड़ा है, मैं जा रहा हूँ शहर को जाके, पर जाने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप दुनिया के सबसे बड़े फ्रॉड हैं. मतलब दिस इज तो वेरी माइल्ड वर्जन ऑफ लैंग्वेज आई एम टॉकिंग टू यू. This is the mildest. सब बोल रहा था, मतलब जो भी मुंह में आ रहा था, but I was crying also. I was desperate, I was horrified. और फिर मेरे को जब कोई finally एक गुस्से में एक climax की line मिलनी बहुत ज़रूरी होती है. ये अब कोई climax ही line नहीं मिल रही थी. जब मुझे कुछ नहीं मिला तो मैंने कहा और भट्ट साहब आप सच्चाई पे फिल्म बना रहे हैं, आप में खुद में सच्चाई नहीं है, आप कैसे ये फिल्म बना सकते हैं सारांश, आपकी फिल्म तो झूठी है और अब लाइन नहीं मिल रही कोई कमाल की, और आपकी फिल्म झूठी है और मैं आपको बताना चाहता हूं मैं एक ब्राह्मण हूं, मैं आपको श्राप देता हूं. तो मैंने भट्ट साहब को बोला क्या बोला. आई वॉज हाउलिंग, आई वॉज डेस्परेट, आई वॉज सो सैड, आई वॉज सो डिसअपॉइंटेड, सो हर्ट, सो डिजेक्टेड. बट मैं अब तो मैं हंसते हुए बोल रहा हूँ, बट उस समय और मैं बोल के श्राप देता हूँ, और मुझे लग रहा था यहाँ से कुछ निकल जाए जरा वो चिंगारियाँ मिंगारियाँ तो मज़ा आ जाए यहीं पर भस्म हो जाए. मैं फिर 9-6 सीढ़ियाँ उतरा और मैं टैक्सी में बैठा और भट्ट साहब ऊपर से चिल्लाया अरे ऊपर आ ऊपर आ, अरे ऊपर आ. फिर मैं चढ़ा सीढ़ियाँ, वो आया और मैं ऊपर गया, उन्होंने फ़ोन उठाया और राजश्री में फ़ोन किया, उन्होंने कहा ये फिल्म तो मैं अनुपम खेर के साथ ही बनाऊँगा. And as they say, rest is history. So, nahin. Taisi ki taisi. Nahin, main kuch nahi janta. Tambe. साल से दोस्तों 515 फिल्में करने के बाद यह भी बात जाना चाहता है. सो थैंक यू, ऑल द बेस्ट. ओके इनकी दुकान दूसरी जगह लगने वाली, जाओ यहाँ की फोटो हो गई, आई कैन अंडरस्टैंड. ओके दादा थैंक यू, ऑल अप. नहीं जाओ भी हटो. तांबे जी आपके फोटोग्राफ मुझे मिले, मुझे अच्छा लगा. सो व्हाट आई एम एक्चुअली ट्राइंग टू से व्हाई दिस होल दिस हैज नथिंग टू डू विद, बिकॉज मुझे आपने बड़ा इंटेलिजेंट बनाया आज, मुझे पता ही नहीं था कि मैं इस तरह की अच्छी बातें करता हूँ. नो सीरियसली दिस इज व्हाट माय आई थिंक स्ट्रेंथ इज दैट आई नेवर रियलाइज दैट मैंने इनको मैंने ये जरूर पता था कि जब इन्होंने फिल्म कंप्लीट की तो मैंने कहा विवेक ने के साथ मैंने पहले काम किया है, मेरी कंपनी में काम करते थे, इनकी बाकी फिल्में देखी हैं, बट ये फिल्म इसने यहाँ से निकली है, इस फिल्म के बाद ये एज ए पर्सन चेंज हो जाएगा. बिकॉज दैट इंसिडेंट ऑफ श्राप चेंज्ड मी, इट आल्सो मेड मी रियलाइज कि आपकी जिंदगी में कभी भी कोई भी आपको निकाल सकता है किसी चक्कर में. द अदर डिसिल्यूजनमेंट, बिगेस्ट डिसिल्यूजनमेंट केम इन द फॉर्म ऑफ इंडिया अगेंस्ट करप्शन. इंडिया अगेंस्ट करप्शन अगेन, आई सेड हिंदुस्तान के बारे में बात हो रही है, हिंदुस्तान के बारे में पहली बार कुछ ऐसी बात हो रही है जिसमें लोग इकट्ठे हो रहे हैं हज़ारों की तादाद में. आई वाज शूटिंग इन पुणे
आई नेवर न्यू हु मनीष सिसोदिया वॉज, हु अरविंद केजरीवाल वॉज, हु आई ओनली न्यू अन्ना हजारे. और मैंने उनको खुद फ़ोन करके बोला मैं इस मूवमेंट को ज्वाइन करना चाहता हूँ बिकॉज ये हिंदुस्तान के बारे में है और हिंदुस्तान की एक सर्टन ब्रीड के बारे में है. सो मैं गया और मैंने वहाँ पर स्पीच दी और मैंने बोला और मुझे लगा कि बड़ा अच्छा और कितनी बातें हो रही हैं. एंड इट टर्नड आउट टू बी सो डिसअपॉइंटिंग. इट वॉज सो डिसअपॉइंटिंग. द बिगेस्ट डिसअपॉइंटमेंट, वन ऑफ माई बिगेस्ट डिसअपॉइंटमेंट इज़ द आउटकम ऑफ इंडिया अगेंस्ट करप्शन. No. Look, I see the pictures of Arvind Kejriwal lying down in some office. I feel how the majority of youth of India was conned by these certain people. How means I don't have. मुझे मैंने अभी और 500 फिल्म करूँगा मगर मुझे किसी से डरने की. जब आप सच बोलते हैं ना तो आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है. You see, why this book is important today, not because it's, and I represent Hindi cinema, Bollywood, so to say that Bollywood mein aisa baat nahi, main bhi Bollywood ki baat karta hoon, ye bhi Bollywood film mein banate hain, so we are not different. Unke ek choti si koi 10x8 ka dukaan, unke ghar tha, to bedroom mein jo tha hamara tha, wo hum sote the, char ladke students, aur ek kitchen jo tha, wo parde se alag hota tha, us taraf uske bachche sote the. तो मैंने उसको बोला कि मेरे को एड्रेस दे दो यहाँ का, मेरे को अपने फादर को एड्रेस भेजना है. जब उन्होंने मुझे, उसके बेटे ने जो पढ़ा लिखा नहीं था, उसने कुछ लिख के दिया कि ये मेरा एड्रेस है. जब मैंने एड्रेस देखा तो मैं ज़ोर से मुस्कराया. उसमें क्या एड्रेस था? अनुपम खेर 2x15 खेरवाड़ी खेर नगर खेर रोड बैंड्रा ईस्ट. भाई साहब अब देखिए, दिस इज व्हाट लाइफ इज अबाउट. इनको मैंने जिंदगी भर के लिए एक स्टोरी दे दी कि अनुपम खेर ने मेरे को रोका. ये अपने बच्चों को बताएंगे, इनके बच्चों को बताएंगे, उनके बच्चे उनको बताएंगे. दिस इज अ स्मार्ट मार्केटिंग स्टेप दैट आई हैव डन. सो मेरा कहने का मतलब यह है कि कॉन्स्टेंटली पीपल लाइक दीज विल ट्राई टू मेक यू फील स्मॉलर, विल ट्राई टू मेक यू कन्फ्यूज. फाइनली गॉट अ फर्स्ट फिल्म. आई वॉज 28. आई वॉज गिवन द रोल ऑफ ए 65 ईयर ओल्ड मैन इन सारांश. शूटिंग से 10 दिन पहले मुझे पता लगा, मेरे दोस्त ने कहा कि तेरे को फिल्म से निकाल दिया है. एंड दिस इज अ फैक्ट. This is why I'm not scared of anybody, because that's the power of self-made person. जब आप किसी से इस बात से नहीं डरते ना, लोग आपको इस बात से डराते हैं कि ये आपकी कमजोरी है. तो मुझे फ़ोन करके किसी ने बोला, मेरे दोस्त सुहास खांड के, उसने कहा मैं कल राजश्री प्रोडक्शन के ऑफिस में गया था और वहाँ पर मैंने सुना है कि तू मेन रोल नहीं कर रहा है, जिसकी मैं 6 महीने से रिहर्सल कर चुका था. रोज़ शिवाजी पार्क जाके बैठता था और देखता था बुजुर्ग लोगों को कैसे अपने बच्चों को खिलाते हैं. एंड आई हैड वर्कड वेरी हार्ड फॉर दैट. और एक जनवरी 1984 को फिल्म की शूटिंग शुरू होने वाली थी. 20 दिसंबर 1983 दिस फ्रेंड ऑफ माई टोल्ड मी दैट यू आर नॉट डूइंग द मेन रोल, संजीव कुमार इज डूइंग द मेन रोल. आई वॉज हॉरिफाइड बिकॉज आई वॉज गोइंग थ्रू वर्स्ट पीरियड ऑफ माई लाइफ. Humiliation, lack of dignity. It was a worst. I mean, I was an educated gold medalist from the National School of Drama. So I called up Mr. Bhatt and I said, Bhatt saab, मैंने एक अफवाह सुनी है कि इतना लोग बकवास करते हैं कि मैंने सुना कि मैं ये रोल नहीं कर रहा हूँ. Bhatt saab बड़े casually बोले, हाँ अनुपम, राजश्री people want a established actor. They are not taking a newcomer. So don't worry, you do the other old man's role. Okay, bye. So then I thought, this is an amazing, unbelievable industry that I am made to feel that. And he's so casual about it. In fact, I just went to his house this last night. So maine kaha ki main is shahar ko chhod deta hu. This city does not deserve me. I will go back. I will become a teacher. I will become in Lucknow, in Shimla, or in Delhi. But I will leave this city. But now I said, now I can tell him what I think of him. Because my grandfather used to say always that if you want to be equal with anybody in the world, just don't expect anything from the other person. If I don't expect anything from, if I'm not expecting anything from you, sir, then we are equals, na? So, मेरे को suddenly इस बात से power का एहसास हुआ. मैंने taxi में अपना सारा सामान रखा. Hold all होते थे उन दिनों, वो बिस्तर लगा के,
और ट्रंक रखा अपना और मैं पहुंच गया भट्ट साहब को बताने कि व्हाट डू आई एक्चुअली थिंक ऑफ हिम ऑन माय वे टू वीटी स्टेशन ऑन द 21st of December 1983. सो लिफ्ट वॉज नॉट वर्किंग, ही वॉज ऑन द 6th floor, ग्रीन एकर, आई स्टिल रिमेंबर, पाली हिल. पर आदमी को जब बहुत गुस्सा आता है ना तो बहुत शक्ति मिलती है. तो मैं लिफ्ट में गया, मैंने दरवाजा खोला, भट्ट साहब को लगा, उन्होंने कहा अरे दिस इज फैंटास्टिक, यू आर टेकिंग, दिस इज अ स्पोर्ट्समैन स्पिरिट, आई एम ग्लैड यू आर डूइंग द अदर ओल्ड मैन रोल. मैंने कहा भट्ट साहब एक मिनट रुकिए. आई टुक हिम टू हिज विंडो, आई सेड वो टैक्सी देख रहे हैं, इसमें मेरा सारा सामान पड़ा है, मैं जा रहा हूँ शहर को जाके. पर जाने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप दुनिया के सबसे बड़े फ्रॉड हैं. मतलब दिस इज तो वेरी माइल्ड वर्जन ऑफ लैंग्वेज आई एम टॉकिंग टू यू, दिस इज द माइल्डेस्ट. सब बोल रहा था, मतलब जो भी मुंह में आ रहा था. बट आई वॉज क्राइंग ऑल्सो, आई वॉज डेस्परेट, आई वॉज हॉरिफाइड. और फिर मेरे को जब कोई फाइनली एक गुस्से में एक क्लाइमैक्स की लाइन मिलनी बहुत ज़रूरी होती है, कि ये अब कोई क्लाइमैक्स की लाइन नहीं मिल रही थी. जब मुझे कुछ नहीं मिला तो मैंने कहा और भट्ट साहब आप सच्चाई पे फिल्म बना रहे हैं, आप में खुद में सच्चाई नहीं है, आप कैसे ये फिल्म बना सकते हैं सारांश, आपकी फिल्म तो झूठी है. और अब लाइन नहीं मिल रही कोई कमाल की, और आपकी फिल्म झूठी है और मैं आपको बताना चाहता हूँ मैं एक ब्राह्मण हूँ, मैं आपको श्राप देता हूँ. तो मैंने भट्ट साहब को पकड़ी, क्या बोला, आई वॉज हाउलिंग, आई वॉज डेस्परेट, आई वॉज सो सैड, आई वॉज सो डिसअपॉइंटेड, सो हर्ट, सो डिजेक्टेड. बट मैं अब तो मैं हंसते हुए बोल रहा हूँ, बट उससे और मैं बोल के श्राप देता हूँ, और मुझे लग रहा था यहाँ से कुछ निकल जाए जरा वो चिंगारियाँ मिंगारियाँ तो मज़ा आ जाए, यहीं पर भस्म हो जाए. मैं फिर 9-6 सीढ़ियाँ उतरा और मैं टैक्सी में बैठा, और भट्ट साहब ऊपर से चिल्लाया अरे ऊपर आ ऊपर आ, अरे ऊपर आ. फिर मैं चढ़ा सीढ़ियाँ, वो आया और मैं ऊपर गया, उन्होंने फ़ोन उठाया और राजश्री में फ़ोन किया, उन्होंने कहा ये फिल्म तो मैं अनुपम खेर के साथ ही बनाऊँगा. एंड एज दे से रेस्ट इज हिस्ट्री. सो नहीं नहीं मैं कुछ नहीं जानता. तांबे चौंतीस साल से दोस्तों 515 फिल्में करने के बाद यह भी बाहर जाना चाहता है. सो थैंक यू, ऑल द बेस्ट. क्या ओके, आज इनकी दुकान दूसरी जगह लगने वाली, क्या यहाँ की फोटो हो गई, आई कैन अंडरस्टैंड. ओके दादा थैंक यू, ऑल अप. नहीं आई अंडरस्टैंड. नहीं जाओ भी हटो, तांबे जी आपके फोटोग्राफ मुझे मिले, मुझे अच्छा लगा. सो व्हाट आई एम एक्चुअली ट्राइंग टू से, व्हाई दिस होल, दिस हैज नथिंग टू डू विद, बिकॉज मुझे आपने बड़ा इंटेलिजेंट बनाया आज, मुझे पता ही नहीं था कि मैं इस तरह की अच्छी बातें करता हूँ. नो सीरियसली, दिस इज व्हाट माय आई थिंक स्ट्रेंथ इज, दैट आई नेवर रियलाइज दैट मैंने इनको, मैंने ये जरूर पता था कि जब इन्होंने फिल्म कंप्लीट की तो मैंने कहा विवेक ने के साथ मैंने पहले काम किया है, मेरी कंपनी में काम करते थे, इनकी बाकी फिल्में देखी हैं, बट ये फिल्म इसने यहाँ से निकली है, इस फिल्म के बाद ये एज ए पर्सन चेंज हो जाएगा. बिकॉज दैट इंसिडेंट ऑफ श्राप चेंज्ड मी, इट ऑल्सो मेड मी रियलाइज कि आपकी जिंदगी में कभी भी कोई भी आपको निकाल सकता है किसी चक्कर में. द अदर डिसइल्यूजनमेंट, बिगेस्ट डिसइल्यूजनमेंट केम इन द फॉर्म ऑफ इंडिया अगेंस्ट करप्शन. इंडिया अगेंस्ट करप्शन, अगेन आई सेड हिंदुस्तान के बारे में बात हो रही है, हिंदुस्तान के बारे में पहली बार कुछ ऐसी बात हो रही है जिसमें लोग इकट्ठे हो रहे हैं हज़ारों की तादाद में. आई वाज शूटिंग इन पुणे, आई नेवर न्यू हु मनीष सिसोदिया वाज, हु अरविंद केजरीवाल वाज, हु, आई ओनली न्यू अन्ना हजारे. और मैंने उनको खुद फ़ोन करके बोला मैं इस मूवमेंट को ज्वाइन करना चाहता हूँ बिकॉज ये हिंदुस्तान के बारे में है और हिंदुस्तान की एक सर्टन ब्रीड के बारे में है. सो मैं गया और मैंने वहाँ पर स्पीच दी और मैंने बोला और मुझे लगा कि बड़ा अच्छा है और कितनी बातें हो रही हैं. एंड इट टर्न्ड आउट टू बी सो डिसअपॉइंटिंग, इट वॉज सो डिसअपॉइंटिंग. द बिगेस्ट डिसअपॉइंटमेंट, वन ऑफ माई बिगेस्ट डिसअपॉइंटमेंट इज द आउटकम ऑफ इंडिया अगेंस्ट करप्शन. नो
Look, I see the pictures of Arvind Kejriwal lying down in some office. I feel how the majority of youth of India was conned by these certain people. How means I don't have. मुझे मैंने अभी अभी और 500 फिल्म करूंगा मगर मुझे किसी से डरने की जब आप सच बोलते हैं ना तो आपको याद रखने की जरूरत नहीं है. यू सी व्हाई दिस बुक इज इम्पॉर्टेंट टुडे नॉट बिकॉज इट्स एंड आई रिप्रेजेंट हिंदी सिनेमा बॉलीवुड सो टू से दैट बॉलीवुड में ऐसा बात नहीं मैं भी बॉलीवुड की बात करता हूँ ये भी बॉलीवुड फिल्में बनाते हैं सो वी आर नॉट डिफरेंट सो देर इज अ वेरी strong power in Bollywood. The Hindi cinema has a great power and I am a complete Hindi film actor. So I don't agree with this that Bollywood does not do things. I'm a part of people that if they listen to me, if I talk about it, that's because I am part of it. So I'm very proud to be part of it. Why is this book important? But again, there is a scenario going on where it is, you are made to get confused. Aapko लोग आजकल के ज़माने में आपके किचन में घुसाए हैं आपको क्या खाना चाहिए आपको क्या नहीं खाना चाहिए. व्हेन आई स्टार्टेड स्पीकिंग अबाउट 2 years बैक अबाउट इंडिया एंड अबाउट आज सेना के बारे में बात करो लोग कहते हैं ऐसा क्या होता है सेना के बारे में क्या वो अपना काम कर रहे हैं. मतलब कैन यू इमेजिन इससे ज़्यादा शर्मनाक बात क्या हो सकती है. देर इज़ अ पर्सन हु इज प्रिटेंडिंग टू बी द होपफुली they think and their people think that he will be the next prime minister. Hey, aaj main Coca-Cola jo hai wo pehle shikanji banata tha desh ka prime minister kaisa hoga aisa hoga. Means are you cuckoo about it? I'm sure that he's a very nice person or whatever it is, but I want a prime minister who makes me feel proud of it. But because in the last 4 years there is no corruption, there is no, so let's confuse it. Yaar bada disciplined aadmi hai, apne bare mein sochta hai, haan apne speeches deta rehta hai. Every single day there are 5 tweets about somebody who is doing some small work over there. रोज हर संडे को मन की बात करता है. क्या होता है मन की बात? ऐसा थोड़ा होता है हम भी कर सकते हैं. योगा करता है योगा पॉपुलर बना दिया. सो हाउ दे आर कंफ्यूजिंग यू दैट द मैन हु इज डूइंग द ग्रेटेस्ट वर्क फॉर आवर कंट्री लेट अस पुट एलिमेंट ऑफ डाउट इन हिम अबाउट हिम विच इज वेरी डिसअपॉइंटिंग एंड विच मेक्स यू फील वेरी एंग्री. हिंदुस्तान अनुपम खेर देश के बारे में बात करता है जरूर पॉलिटिक्स ज्वाइन करना चाहता होगा. इसकी बीवी बीजेपी में इसलिए बीजेपी के बारे में बात करता है. इसको फिल्मों में काम नहीं मिलता है इसलिए ये देश के बारे में बात करता है. सो पीपल हु आर टॉकिंग अबाउट कंट्री लेट्स पुट डाउट अबाउट दीज पीपल इन एवरीबडीज माइंड. बहुत अच्छा बोला आपने. मैं कभी बाप माँ चार थप्पड़ मारेगी कि नॉट बिकॉज ऑफ एनीथिंग एल्स. आज मैं बीफ खाना चाहता हूँ माँ. माँ तुमने आज तक मुझे दूध पिलाया है आज मुझे बीफ खिला. So, and then they will try to make you, बड़े-बड़े editors आपके बारे में editorial लिखेंगे, they will try to make you feel, how are you? He is my student. I've seen you after so many years. How wonderful. So, very thankful to you for writing this book. And thankful to you for everybody who came out and are taking the world head on. Because that is the only way. मेरे जहन में एक सेना वाले की इज्जत पता क्या है. इसका इट हैज समथिंग वेरी सिंपल इंसिडेंट. आई वाज वॉच हमारे शिमला में 4 थिएटर थे शाही सिनेमा रिट सिनेमा रिवोली सिनेमा एंड रीगल सिनेमा. शाही सिनेमा वाज द स्ट्रेंजेस्ट काइंड ऑफ थिएटर. उसमें जब तक टिकट विंडो नहीं खुलती थी लाइन होती थी. जैसे टिकट विंडो खुलती थी लाइन टूट जाती थी. उससे पहले लोग प्रिटेंड करते थे कि हम बड़े डिसिप्लिन लोग हैं. तो दो बदन फिल्म लगी थी मनोज कुमार जी की. दो बदन तुम सब लाइन में खड़े थे एक्टिंग कर रहे थे लाइन में खड़े हैं. अभी खिड़की खुलेगी तो खिड़की वाला जो टिकट बेचने वाला होता था उसकी सिर्फ इतनी सी वो पिजन होल होता है ना जैसा छोटा सा. तो उसमें आपको हाथ डालना होता था वो आपको टिकट पैसे देते थे आप उसको वो आपको टिकट देता था. तो मेरे से आगे एक फौजी खड़ा था वो भी पिक्चर देखने आया था. एंड ये वजह हवलदार फौजी वो खड़ा था और लाइन में खड़ा था. और जैसे ही टिकट खुली हुड़दंग मच गई लोग ऐसे ऐसे करें. तो उसने भी थोड़ा हिल हिल के अपना पैसा डाला. उसने कहा 2 टिकटें देना.
तो बिकॉज देयर वाज टू मच हैपनिंग आउटसाइड, तो अंदर से उसने बोला, किसी ने, उसको पता नहीं था कौन है, उसने कहा कि घबरा मत, देता हूँ इसको बोला। इस आदमी ने हाथ से उसका गिरेबान उठाया, पकड़ के उसको 2-3 इंच ऊपर किया, उसने कहा हरामजादे गोली से नहीं घबराया तो तुझसे क्या घबराऊंगा। दैट विल नेवर गो आउट ऑफ माई सिस्टम एवर। मेरी आंख में मैंने पूरी पिक्चर ऐसे नहीं देखी, ऐसे देखी। गोली से नहीं घबराया भाई साहब, तेरे से क्या था? No script writer has written such a more bigger brilliant dialogue than this, ki haram zade goli se nahi ghabraya to tujhse kya ghabraunga. So how can I not talk about a man standing on the frontier for and helping us? How can I not applaud a person who is in a wardi? Aaj ye bada aap acha bola ki the difference between shabdon ka jo khel aapne bola ki militant aur terrorist. कल परसों एक बहुत बड़े चीफ एडिटर को मार दिया गया है, उसके बारे में थ्योरीज बनाई जा रही हैं। अरे सीधा बोलो कि टेररिस्ट ने मारा है। इट्स अनफॉर्चुनेट दैट देयर इज अ जर्नलिज्म पर सबसे बड़ा प्रहार जो हुआ है वो परसों कश्मीर में हुआ है कि एक न्यूज़पेपर के एडिटर को मार दिया है एंड देयर इज नो आउटरेज। दे आर ट्राइंग टू सॉर्ट ऑफ उसको भी अलग किया जा रहा है कि नहीं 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 शायद कुछ इसको सिर्फ फोर्सेस में से किसी ने शायद एग्जैक्टली। सो पीपल हु आर सिटिंग हियर, प्लीज टेल योर फ्रेंड्स, टेक पीपल हेड ऑन हु आर ट्राइंग टू सॉर्ट ऑफ टॉक अबाउट अगेंस्ट माई कंट्री। माई कंट्री इज द बेस्ट कंट्री इन द वर्ल्ड टूडे, आई नो इट एंड यू नो इट। और बहुत अच्छा किया आपने ये कॉइन किया ये वर्ड। अच्छा उनको वो बहुत सर चिलमिला जाते हैं, वो आपको कैसे डिफेंसिव कर सकते हैं, भक्त है, चमचा है, बीजेपी का स्टूल है, राइट विंगर है। मैं पक्का आपसे बेटर हिंदुस्तानी हूँ, दैट्स द प्रॉब्लम, वो आप में गट्स नहीं। बस मैंने जितना बोला, और भी कुछ लिखा जा रहा, बेस्ट थिंग अबाउट यू इज यू, कुछ भी हो सकता है। थ्योरी फिर हुई ना, तो मैंने किताब लिख दी। मेरी अभी किताब की बात है, भाई साहब क्या हुआ, मेरी लाइफ में कभी ऐसी इनसिक्योरिटी नहीं हुई। देयर वाज अ वेरी फेमस फिल्म टू बी और नॉट टू बी, उसमें जो जब टू बी और नॉट टू बी हैमलेट जब स्पीच देता है तो हैमलेट की जो वाइफ जो रियल उसमें बैठी होती है वो उसका सीन, तो उसका लंबा स्पीन है, तो जो एक हीरो जो है वो जाता है, बिकॉज दैट इज द ओनली टाइम ही कैन मीट हिज वाइफ और समथिंग लाइक। तो एक्टर के लिए बड़ी इनसिक्योरिटी है कि ऑडियंस उठ के जा रही है, उनका तो समझ में आ रहा है आप कहाँ जा रहे हैं। सो आई रोट ए बुक इन इंग्लिश कॉल्ड द बेस्ट थिंग अबाउट यू इज यू, अबाउट लाइफ कोचिंग, नॉट अबाउट एक्टिंग। तो वो बिकॉज सिंपली लिखी थी, मैंने एयरपोर्ट पे लिखता था, मैं उसको लाउंजेस में लिखता था कि एंगर इज़ नॉट इम्पॉर्टेंट, एंगर इज़ द वर्स्ट इमोशन इन द वर्ल्ड। इट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग बुक अबाउट टुडेज, इट्स अबाउट योर बुक, बट आई एम ट्राइंग टू से समथिंग डिफरेंट। सो वो चलते चलते वो बेस्ट सेलर हो गई, तो मैंने अपने पिताजी को कहा, हु वॉज वेरी अनवेल, मैंने कहा पापा मेरी किताब अंग्रेजी में बेस्ट सेलर हो गई, तो उन्होंने पता क्या जवाब दिया था, अल्लाह मेहरबान तो गदड़ा पहलवान। वो सिर्फ एक रिश्ते में हम तुम्हारे बाप लगते हैं वही बोल सकता था। तो थैंक यू विवेक फॉर दिस, एंड आई पार्टिसिपेटेड इन द फिल्म एंड स्टेड इन द हॉस्टल और एट विद एवरीबडी, बिकॉज देर इज एन एक्टर अलाइव इन एवरीबडी। यू डोंट डू अ फिल्म बिकॉज ऑफ द फिलोसफी, यू डू द फिल्म बिकॉज ऑफ द रोल। आई थॉट इट द रोल हैड लॉट्स ऑफ कॉन्फ्लिक्ट, इट्स ओनली आफ्टर आई डिड द फिल्म आई रियलाइज कि मैं आपसे पूछा भी था, मैंने कहा यार एक प्रोफेसर अपने स्टूडेंट को गलत क्यों बोलेगा, तो उन्होंने कहा खेर साहब आप मेरी बात मान लीजिए ऐसा होता है। तो हमारे तो सारे जितने प्रोफेसर थे टीचर थे, वो मेरे एक टीचर की 7 बेटियां थी, वो पढ़ाते कम थे, उनको इसी की टेंशन रहती इनकी बेटियों की शादी कैसे करूँगा। एंड ओवर हियर देयर वाज दिस प्रोफेसर हु वाज एक्चुअली मेकिंग दीज अर्बन नेक्सल्स फॉर इन द कंट्री,
सो थैंक यू फॉर राइटिंग दिस, थैंक यू, इट वॉज वेरी एजुकेटिव एंड थैंक यू, आप लोगों ने हंसा मेरे बातों में, मुझे अच्छा लगा, थैंक यू. चलिए आइए. कि ये अभी भी कॉमेडी नहीं है. मैंने बहुत अकलमंदी की बातें भी की, ऐसी बात नहीं है. I said you're still game for it. Of course. Sign करके जाइए. Before we proceed, I would like to call upon Yogini Deshpande ji on the stage. Speak a few words. Thank you, Anupam ji. Thank you, Vivek ji. Thank you for being here today evening in this what was supposed to be a formal gathering, but has gone on to become a very, very informal gathering. We hope to see all of you every time we do a launch or have an Indic talk. Please follow us on Facebook, Indic Academy or Indic Today and Indic Book Club to get more updates of different programs that we will be doing every month. Attention please, attention please. क्या मीडिया होगा तो मीडिया होगा तो ये सब क्या होता है. हाँ हाँ वो तो जरूरी भी है. नहीं नहीं ठीक है ठीक. In the Indic Academy we have very very talented people, famous people who've already achieved a certain this in their life, as well as people who are upcoming. That's why I said we believe in the aspect of nurturing talent, nurturing philosophical thought. So, one of our volunteers and our Indic members is Mr. Shri Kushal Namdar, who is a National Award winner, music composer. Another gentleman is Mr. Amish. He isn't here today, but he's a very well-known author. Many of you have written, would have probably heard of him. He's the author of Shiva Trilogy. Obviously, Vivek Agnihotri ji. September. And Mr. Sandeep Singh is also a part of the Mumbai Indic Academy. On behalf of Indic Academy, I would like to give a vote of thanks and a small gift. Mr. Sandeep Singh would do the please with the honors to give a gift to Mr. Vivek Agnihotri and Mr. Anupam Kher. Thank you. क्या बोल रहे हैं, कुछ दे रहे हैं. You mentioned when was the last time the book was given? Thank you.